अगर आप भी सोचते हैं कि किसी के याद करने पर हमें हिचकी आती है, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमें हिचकी डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से आते हैं। तो चलिए 3D में समझते हैं। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर हमें सांस लेने में मदद करता है। डायफ्राम, लंग्स और ग्लोटिस मसल, ये तीनों तालमेल के साथ काम करते हैं। कभी कभी ज्यादा स्पीड से खाने की वजह से डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक फूल जाता है, जिसकी वजह से डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने का स्पेस नहीं मिल पाता है और ग्लोटिस मसल और डायफ्राम में तालमेल डिस्टर्ब हो जाता है। अब ग्लोटिस मसल के सडन क्लोज होने की वजह से ऑक्सीजन सही से इनहेल नहीं हो पाती है और इसी वजह से हिकअप साउंड प्रोड्यूस होता है।